ऊंची ऊंची और सब होगा ना इसको बटोरने के ऊंची चोंगा। हाँ सब चोंगा इतना हैवी रहे हाँ हमेशा ना फ्लक्स बहुत बर्बाद होगा। चोंगा तो नहीं हैवी संजय देख है यार। हाँ ज़्यादा बिल्डिंग है। डाले फ्लक्सवा कम हुई का और डाल दे। हाँ यार हाँ एकदम बंद रहे चाहे नहीं